हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल उत्तराखंड बर्ड्स रुद्रपुर में। तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है मटकी हटाने का सही समय। मतलब मटकी हटाने का सही समय इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कहीं कहीं पे जल्दी गर्मी आ जाती हैं, कहीं कहीं पे देर से गर्मी आती हैं। तो हम 15 अप्रैल तक सारी मटकी हटा देंगे अपनी कॉलोनी की। और अभी मैं कॉलोनी के अंदर जाऊँगा, देखूँगा किस मटकी में क्या है, और जिस मटकी में अगर प्रोग्रेस है, कुछ मटकी में प्रोग्रेस है तो वो छोड़ दूंगा मैं, और जो खाली होंगी वो मैं उतार दूंगा। और बाकी मैं वो भी जो मटकी रह जाएंगी वो 15 अप्रैल तक या उससे आगे तक अगर बच्चे बड़े हो गए तब मैं उतारूंगा। और ये सॉफ्ट फूड में मैंने काले चने और हरी मूंग की दाल जो आती है साबुत वाली वो देता हूँ इन्हें मैं, और लोबिया आता है वो देता हूँ इन्हें मैं भिगो के। और जब बच्चे निकले हुए हों तो आप इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सॉफ्ट फूड इस्तेमाल करें, क्योंकि बच्चे की जो ग्रोथ होती है वो ज़्यादा होगी अगर आप सॉफ्ट फूड खिलाओगे इनको। और बच्चे तभी अच्छे निकलेंगे आपके घर पे, और कभी बच्चों के अंदर कोई कमी नहीं आएगी। और कैल्शियम भरपूर मात्रा में लगाएं, कैल्शियम ब्लॉक लगाएं अपने कॉलोनी या केजेस में कैल्शियम ब्लॉक ज़रूर लगाएं। और मल्टीविटामिन और विटामिन जो नेचुरल विटामिन होता है वो भी खिलाएं आप इन्हें। ग्रीन फूड हो गया, ग्रीन फूड जो मतलब साल के जो मतलब समय जो चल रहा है, ये हमारा मौसम जो चल रहा है, मौसम के हिसाब से आप ग्रीन फूड दे सकते हैं इनको। जैसे गर्मी आ गई तो गर्मी में धनिया पुदीना दे सकते हैं इनको दोपहर में जब ये ज़्यादा हाँफ रहे हों। तो गर्मी के ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा आगे चल के, वो मैं आपको बताऊंगा गर्मियों में कैसा ख्याल रखा जाए इनका और क्या क्या प्रोवाइड करा जाए गर्मियों में। तो पहली मटकी से शुरुआत करते हैं। इसमें 4 अंडे हैं, और दूसरी मटकी दिखाई थी वो मैंने आपको, उसमें बच्चे थे, पहले देख रखा होगा आपने, पीछे निकल गई एक मटकी। और ये दूसरी मटकी की तरफ चलते हैं हम। इसमें भी 6 अंडे हैं शायद, हाँ 6 अंडे हैं इसमें, और फीमेल बैठी हुई है अंदर। ये जोड़ा मेरा पुराना जोड़ा है, इसे कम से कम मेरे पास 3 साल हो गए हैं इस जोड़े को, और बहुत ही अच्छी ब्रीड करता है मेरे पास ये, और बहुत ही अच्छी इसने मुझे ब्रीड करके दिखाई है। और इस जोड़े को मैं कभी सेल नहीं करूँगा, जब तक ये मेरे पास रहेगा, जब तक रह सकता है। और इसमें भी बच्चे हैं शायद, 5 बच्चे हैं इसमें। 2 रेड आई हैं वाइट में, 2 रेड आई अल्बिनो जो होते हैं वो हैं, और बाकी दूसरे कलर के हैं बच्चे, वो भी देख सकते हो आप, ये हैं। और बच्चे सब हेल्दी हैं। मौसम थोड़ा बदलाव आ गया मौसम में अब। और मैं मटकियों की तरफ को जाता हूँ, अब अपनी मटकी उतारता हूँ। तो मटकी उतार दी मैंने, ये कैमरा पकड़ने वाला कोई था नहीं, तो फिर मैंने वीडियो को रोक के तब मटकी उतारी है। ये मटकी उतार दी मैंने, मटकी बाहर ले आकर इसको साफ़ करूँगा मैं। अभी तो मतलब साफ़ है ये, और थोड़ा और साफ़ करेंगे मटकी को हम। मटकी को साफ़ करके धो धा के रख देंगे हम अगले सीज़न के लिए। अगले सीज़न में मैं जब मटकी लगाऊँगा तब भी वीडियो बनाऊँगा। और अगले सीज़न में अप्रैल से मटकी लगाऊँगा मैं, अप्रैल नहीं अगस्त से, सॉरी अगस्त, 15 अगस्त से मटकी लगा देंगे हम। 15 अगस्त का जो मौसम होता है बढ़िया होता है। 15 अगस्त के बाद में मौसम में बदलाव आ जाता है थोड़ा, तो हम उसमें लगाएंगे मटकी 15 अगस्त में। और आपको हम अपडेट देते रहेंगे। और आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुझे आप लोगों की सपोर्ट चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, और वीडियो को लाइक करें अपने यार दोस्तों में।